सोचो अगर BMW सिर्फ रोड पे नहीं, आसमान पे भी राज करे तो। ये सिर्फ टेक ऑफ नहीं, पावर का नेक्स्ट लेवल है। जहां दूसरी फ्लाइट स्टार्ट होती हैं, BMW वहां रेस जीत लेती है। रोड पे किंग और अब स्काई का भी बॉस। लग्जरी का मतलब बदल गया, अब सफार नहीं, एक्सपीरियंस होता है। अगर BMW एयरप्लेन बनाए, क्या आप उसमें ट्रैवल करोगे या रेस लगोगे? और बताओ, अगली वीडियो किस कार पे बनाए? कमेंट करो।